इंडिया में सबसे ज्यादा टूरिस्ट्स कौन से स्टेट्स विजिट करते हैं? आइए जानते हैं टॉप 5 स्टेट्स की। नंबर 5 पर है राजस्थान। रॉयल फोर्ट्स, डेजर्ट सफारी और रिच कल्चर की वजह से राजस्थान हमेशा टूरिस्ट्स का फेवरेट रहा है। नंबर 4 पर है तमिलनाडु। ब्यूटीफुल टेम्पल्स, बीचेस और हेरिटेज साइट्स की वजह से तमिलनाडु साउथ इंडिया का टूरिज्म हब है। नंबर 3 पर है महाराष्ट्र। बॉलीवुड, मुंबई सिटी, हिल स्टेशंस और अजंता एलोरा जैसे केव्स की वजह से महाराष्ट्र टॉप टूरिस्ट स्टेट्स में आता है। नंबर 2 पर है उत्तर प्रदेश। ताजमहल, वाराणसी और अयोध्या जैसे सेक्रेड प्लेसेस की वजह से यूपी एक बड़ा स्पिरिचुअल टूरिज्म सेंटर है। नंबर 1 पर है दिल्ली। फेमस ओल्ड बिल्डिंग्स, स्ट्रीट फूड, कल्चर और कैपिटल सिटी होने की वजह से दिल्ली इंडिया का मोस्ट विजिटेड टूरिस्ट स्टेट है।